तो हाय दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद शौदा। आप देख रहे हैं टेक्निकल गेमिंग। तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को और इस बेल आइकन को भी दबा दीजिए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चल भाग भाग भाई यार, वैसे ही बहुत लेट उतरे हैं। जल्दी चल यार, जल्दी चल यार। अब साला लगता है अंदर ही नहीं जा पाएगा साला। चल चलो, हेल्थ किट मिली, अच्छा है। अरे यार ये पिस्टल मिली, चलो कोई नहीं, देखता हूँ पिस्टल क्या कर लेते, बुलेट भी ले लेता हूँ। चलो यार जल्दी चढ़ जाओ। चल चल भाई जल्दी। हेलमेट फोर, चलो कोई नहीं, अच्छा है। देखता हूँ क्या होता है गेम मेरे। चल चल जल्दी चल। हाँ, इस वाले घर में जाकर देखता हूँ क्या है। इसमें भी कुछ नहीं यार, लगता है किस्मत ही नहीं सही, खराब है। चल देखता हूँ, मैं देखता हूँ। अरे बंदा है बंदा है बंदा है, लगता है मार देगा। यूएमपी है साले के पास। अरे यार बच, मार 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 मार। अरे यार गोलियों को भी इसी वक्त रिलोड होना था। अरे यार मार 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 साले को, मार मार मार। देखा भाई लोग, यूएमपी से पिस्टल अच्छी होती है। देखो देखा, यूएमपी से साले नहीं मार पाए मेरे को।